स्वागत करता हूं अपने चैनल अंकित आर में। जी दोस्तों, आज हम बात करेंगे वीवो के मोबाइल में रिंगटोन कम या ज़्यादा कैसे कर सकते हैं। जी दोस्तों, चलिए देखते हैं अपन सेटिंग में। चलिए सेटिंग में आ गए। उसके देखिए यहाँ पर लिखा है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर टाइप करेंगे। देखिए यहाँ पर से रिंगटोन है। देखिए मेरा इतना हो गया, इतना हो गया। सबसे ज़्यादा हो गया। देखिए मीडिया जो आप सॉन्ग सुनते हैं वो वाला है सॉन्ग है। नोटिफिकेशन जैसे आपका मैसेज को है तो कितना आवाज़ मैसेज कितना आवाज़ होगा। आप चाहते सब फुल इतना आवाज़ करेगा, कम इतना करेगा, आपकी मर्जी। इतना चाहे इतना लगा सकते हैं। अलार्म आपका अलार्म कितना बजेगा सुबह में, अलार्म कितना बजेगा। देखिए इतना दिन इतना बजेगा, इतना करेंगे उतना तेज बजेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।